हेलो इंडिया। बड़ों को प्रणाम, छोटों को प्यार। दोस्तों, बहुत दिनों के बाद आप लोगों के समक्ष आ रही हूँ। 15-20 दिन के बाद जो है सो मैं वीडियो डाल रही हूँ। और इसका कारण आप लोगों को पता है कि मेरे सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं, लाइक नहीं बढ़ रहे हैं, व्यूज नहीं बढ़ रहे हैं। फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ, मेरी मेहनत जो है सो बरकरार है। और यही मैं उम्मीद करती हूँ कि चलिए चींटी की चाल की तरह ही, कछुए की चाल की तरह ही किसी तरह मैं धीरे धीरे जो है सो अपने मंजिल तक पहुँचूँ। भले इसमें कुछ वक्त लगे, जो भी लगे, मैं लेकिन आप लोगों के समक्ष आने की कोशिश करती रहूँगी। और यही चाहूँगी कि धीरे धीरे जो है सो आप लोगों को जो है सो मेरी कविताएं, मेरी जो भजन जो भी मैं लिखती हूँ वो पसंद आवे, और मेरे सब्सक्राइबर बढ़े, मेरे व्यूज़ बढ़े, मेरे लाइक बढ़े। तो एक अच्छे उम्मीद के साथ, एक अच्छी पॉजिटिविटी के साथ जो है सो मैं शुरुआत कर रही हूँ। और इसलिए चूंकि मैं खुशियाँ बांटना चाहती हूँ, सब लोग, मैं चाहती हूँ कि सब लोग खुश रहें। तो इसलिए मेरा जो पहला वीडियो आज है उसका मैंने शीर्षक ही रखा है कि खुशियाँ। छोटी सी कविता लिखी है, तो अब आप लोगों के समक्ष रख रही हूँ। तो मेरा पहला वीडियो जो है सो वो है खुशियाँ। तो छोटी सी कविता है, आप लोगों के समक्ष रख रही हूँ। अब देखिए आप लोगों को कैसा लगता है, प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो उदासियों में सिमटी चली जा रही थी, ध्यान से सुनिएगा कि उदासियों में सिमटी चली जा रही थी, खामोशियों से सड़कें नापी जा रही थी। उदासियों में सिमटी चली जा रही थी, खामोशियों से सड़कें नापी जा रही थी। तभी खिलखिलाने की आवाजें आई, तभी खिलखिलाने की आवाजें आई। देखा तो एक नन्ही परी खिलखिला रही थी। तभी खिलखिलाने की आवाजें आई, देखा तो एक नन्ही परी खिलखिला रही थी। बरबस ओठों पे एक मुस्कान सी तैर गई, उदासियों को चुपके से खुशियां निगल गई। बरबस ओठों पे एक मुस्कान सी तैर गई, उदासियों को चुपके से खुशियां निगल गई। फिर से शुरुआत करती हूँ कि उदासियों में सिमटी चली जा रही थी, खामोशियों से सड़कें नापी जा रही थी। तभी खिलखिलाने की आवाजें आई, देखा तो एक नन्ही परी खिलखिला रही थी। बरबस ओठों पे एक मुस्कान सी तर गई, उदासियों को चुपके से खुशियां निकल गई। जाने की जल्दी थी, सर्दियां बड़ी बेदर्दी थी। तभी कोई अचानक से सामने आया, 4 दिन का भूखा हूं, कुछ खिला दो मैया। जाने को जल्दी थी, सर्दियां बड़ी बेदर्दी थी। तभी कोई अचानक से सामने आया, 4 दिन का भूखा हूं, कुछ खिला दो मैया। हाँ, मैं जैसे नींद से जागी, खुद को बाजार में पाई, पर्स से निकाल के 100 के नोट उसे दिए। जाओ जाके खा लो, बड़े प्यार से उसके बाल भी सहला दिए। बरबस होठों पे एक मुस्कान सी तैर गई, उदासियों को चुपके से खुशियां निगल गई। मैं आगे बढ़ी तो देखी एक बूढ़ी औरत सड़क पार कर रही थी। मैं तेजी से आई, उसे सहारा दिया। वापसी में ढेरों दुआएं पाया। बरबस होठों पे एक मुस्कान सी तैर गई, उदासियों को चुपके से खुशियां निगल गई। अब जब भी कभी होता उदास मन, सड़क पर निकल जाती हूँ बंठन। कोई मुस्कुरा देता है, कोई प्यार लुटाता है, दूसरों की सेवा कर आनंद आ जाता है। अपने गम भूलकर जब ओठ मुस्कुराता है, यकीन मानो दिल को सुकून और मन को शांति दे जाता है। खुशियां खुद में समाई वस्तु नहीं, ना ही कोई बाजार में बिकती है। ये ज्यादा महंगी भी नहीं, बड़ी सस्ती है। बस खुशियां दो, खुशियां लो। छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी यादें, छोटी छोटी मुलाकातें, छोटे छोटे सपने, बस इसमें ही छुपे हैं भर भर के खुशियों के खजाने। जो बरबस ओठों पे एक मुस्कान सी तैरा जाती है, उदासियों को चुपके से निगल जाती है। तो दोस्तों, ये मेरी छोटी सी कविता थी कि खुशियां। तो हतोत्साहित हो जाती हूँ, फिर हिम्मत जुटाती हूँ, और फिर जो है सो एक पॉजिटिविटी अपने आप में भर के खुश रहने का कोशिश करती हूँ, और फिर आप लोगों के समक्ष में आती हूँ। तो चलिए, चींटी की चाल से ही सही मैं आप लोगों के समक्ष आती रहूंगी, और जो भी लिखती हूँ, जैसा भी लिखती हूँ, आप लोगों के समक्ष डालती रहूंगी।
तो एक नई शुरुआत के साथ शुरू करती हूँ, तो इसलिए जो है सो मैं चाहती हूँ कि आप लोग सब्सक्राइब करो, लाइक करो और मेरे मनोबल को बढ़ाए रखो, मेरा साथ बनाए रखो। मैं सारे सब्सक्राइबर को ढेर सारा थैंक्स बोलती हूँ कि मुझे अब तक जो है सो देख रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं। प्लीज आप लोग आपस में शेयर करो, एक दूसरे को बोलो मेरी मदद करने के लिए, क्योंकि मेरे पास जॉब नहीं है और 6 साल ही मंथली कंपनसेशन मिलेंगे, उसके बाद ये भी बंद हो जाएंगे, तो मेरे जो भरण पोषण की है वो दिक्कत हो जाएगी। तो चाहती हूँ कि कुछ इतने दिनों में मेरा कुछ हो सके, तो आप लोगों का सहयोग चाहती हूँ। तो प्लीज मदद कीजिए, कोऑपरेट कीजिए और मेरे मनोबल को बनाए रखिए। तो मैं अब अपने जो है सो वाणी को यहीं पे विराम देना चाहती हूँ। जय भोलेनाथ, हर हर महादेव।